वो क्या सत्य है? ये लो, एक नए स्कूटर की कीमत नहीं इससे पूरा ज्यादा पूरा ये पैसे देकर किसी से सॉरी बोलना सीख लीजिए। जिंदगी में बहुत काम है। देखिए नफरत और मोहब्बत की वही अनोखी दास्तान रब्बा में कल शाम 6 बजे स्टार उत्सव पर। निश्चिंत रहिए, पूरा लगेगा। अब आप एक कार्य कीजिए, आप प्रणाम। ऋषि मुनि जी, आप आज ना द्वारका कैसे पधारे? आज श्री कृष्ण का विवाह हुआ, उन्होंने चलाया। ऋषि कौन है? रेवती जी, हाँ। ये हैं ब्रह्मपुत्र ऋषि, कान्हा के विवाह में आए। सबसे पूरा पहले है देखते हुए ये यही मेरा सच्चा अति उत्तम। पूरा